আমি ধন্যবাদ জানাবো আমার রাষ্ট্রবাদী মুসলিম ভাই বোনদের নিয়ে মমতা ব্যানার্জি কত মিথ্যা প্রচার করেছে আজকে চার দিন হয়ে গেল সিএ হয়ে গেছে আপনাদের বিরোধ নেই কারণ আপনারা বুঝেছেন এই আইনে কারো নাগরিকত্ব বাদ যাবে না এই আইন হয়েছে বাংলাদেশ আফগানিস্তান পাকিস্তান থেকে ধর্মীয় কারণে যাদেরকে পালিয়ে আসতে হয়েছে তাদেরকে সমনাগরিকত্ব দেওয়ার আইন কারো নাগরিকত্ব কেড়ে নেওয়ার আইন নয় আমরা আঠারোটা সরকার একটা মুসলিম নাম বলুন যাকে উত্তর উত্তরপ্রদেশ মধ্যপ্রদেশ ছত্তিশগড় উত্তরাখণ্ড মণিপুর আমাদের যত মহারাষ্ট্র গুজরাট রাজস্থান কোনো একটা আসাম রাজ্য থেকে বিতাড়িত করেছে সবাই বুঝেছে মমতা ব্যানার্জি সংখ্যালঘুদেরকে তেজপাতার মতো ব্যবহার করেন জানেন তো তেজপাতা তরকারিতে লাগে কিন্তু খাওয়া যায় না এটাই হলো আসল জিনিস তাই মমতা ব্যানার্জি উঠতে গত বছর রাম দিন উত্তর দিনাজপুরের ডালখোলা হাওড়া শ্রীরামপুরের পিএম বস্তি আমাদের পাশের নিশরা সেখানে অশান্তি বাঁধিয়েছিলেন অশান্তি বাজানোর মূলে মমতা ব্যানার্জি ছিলেন আর ওখানকার স্বামী আহমেদ এখানকার উপভাইস চেয়ারম্যান বিশরা এবং সাকির আনসারি যাদের কাছ থেকে ভোটাররা সরে যাচ্ছিল কারণ তাদের উন্নয়ন হয়নি তাদের কর্মসংস্থান হয়নি तारा मोदी जीर पाठनो इच्छत घर सोचालाए पानी मोदी जीर पाठनो आवास जो जो नर बाड़ी पारने हर घर नौ से जाल पारने तारा अनुष्मान भारत के सुजोक पानी ताई खिचेते हुई जी जनाधार उसको थोड़ा रिप्यारिन करने के लिए ये लो ममता बिनार्जी का इशारा से दंगा फसाद किया था लेकिन ये दंगा फसाद लास्ट है आगे नहीं होगा सबका धर्माचरण का पूरा अधिकार है किसी को ऊपर आक्रमण करने का अधिकार किसी को नहीं है कालकोला में सत्रह जो दंगा किया था एनआईए ने अंदर कर दिया ये तो पहला छकी है अभी शिवपुर निश्डा बाकी है अगले तो दिन कुछ नहीं होने वाला है हर मजहब हर संप्रद धर्म पालन कीजिए शांतिपूर्ण उपाय से लेकिन चुनाव होगा विकासवाद की से भ्रष्टाचार के खिलाफ बंगाल में हर कोने भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार नौकरी सेल कर दिया लाख लाख नौकरी हमारी जो एडुकेटेड अनएम्प्लॉयड बेरोजगार नौजवान है उनका नौकरी छीन लिया गया पार्थो जी আর পুরো এডুকেশন ডিপার্টমেন্ট জেলার মোদী জীব দে প্রধানমন্ত্রী অন্ন সুরক্ষা যোজনাকে অন্দর দেশ কীটি টু করো জনতা মিল রা হিসন তে অনাজ এ রেশন দে মোদী জীবা মোদী জীলান করিয়া आज ये रेशम स्कैम्प जो फूड कॉरपोरेशन इंडिया से हमारी मील का चावल आता है हमारी जो हमारी जो आटा आता है दाल आता है ये लोग ये जो जतिप्रिय मल्लिक उसका साथी बाकीपुर रहमान ये संदेश संदेशकाली का शाहजहां तक ये सब बांग्लादेश में भेज दिया और आपको किस तरीके से अनाज मिल रहा है गंदा चावल मिल रहा है आपका पास सही अनाज नहीं मिल रहा है सब प्रचार हो रहा है बाहरी देश में खुला मार्केट में इसलिए ज्योतिप्रिय मल्लिक और उनका सब साथी जेल का अंदर है ई माने क्या है ये तो समझ गया आपका और यहाँ जापदाने में क्या हुआ कॉलेज क्यों नहीं हुआ तेरह साल तक चला गया कॉलेज का जमीन फ्लट करके बेच रहा है। ममता बनर्जी को यहाँ का काम का अभी भी हम लोग रेडी है रेलवे डिपार्टमेंट से हम लोग मांग करके कराएंगे काल भी एमसीसी चालू होने के पहले हम लोग का रिक्वेस्ट में उत्तर दिनाजपुर राधिकापुर से दिल्ली तक ट्रेन चालू कर दिया हमारी घाट का प्रत्याशी प्रदेश अध्यक्ष उन्होंने आज सुबह एमसीसी चालू होने का पहले बालून घाट से दिल्ली तक नया ट्रेन का हरी झंडा दिखा दिया लेकिन यहाँ आरोपी क्यों हो रहा है शवरा पुल में यह आरोप रेलवे बार बीज नहीं हो रहा है या कैंप किया हर घर नल से जल आया सब घर में नल से जल आया कहा आ गया

चंदन नगर से लेकर आपको तो हावड़ा तक आप देख लीजिए कितना एनसी छोटा छोटा सिल्प का अलग था बंद इक्कीस का बाप क्या क्या बंद हुआ लिख लीजिए मेरा नाम पर मैं नेता प्रतिपक्ष दो करोड़ अट्ठाईस लाख जनता का प्रतिनिधि मेरा नाम करके लिख दीजिए गुंदपाड़ा जुट मिल बंद शामगर जुटमिल बंद भद्रत जुट मिल बंद धानकुड़ी बिस्कुट कारखाना बंद केशवराम नारायण दुप्तीपड़ा बालागढ़ बंद दादर का कारखाना का मध्य प्रदेश सब भाग रहा है बंगाल से एक हजार से ज्यादा व्यापारी उत्तर प्रदेश जोगी जी का एरिया में चला गया क्यों गया जोगी जी का एक ही नारा है सुरक्षा और सुशासन सुरक्षा और सुशासन उत्तर प्रदेश में डबल इंजिन है इसलिए सुरक्षा सुशासन दे रहा है बंगाल की छोड़कर व्यापार का भाग रहा है रियल स्टेट यहाँ का जो रियल स्टेट कर रहा है सब भाग के नहीं उड़ीसा जा रहा है पूरी भुवनेश्वर में नया जो डेवलपमेंट हो रहा है नहीं तो महाराष्ट्र जा रहा है पश्चिम बंगे अवस्था की वो ठीक पश्चिम बंगाल की चुने ছিল এক কোটি বেকার মমতা ব্যানার্জি করেছে দু কোটি বেকার পরিচয় শ্রমিক ছিল পাঁচ লাখ এখন পরিচয় শ্রমিক পঞ্চাশ লাখ ঋণ করে গেছিল এক হাজার কোটি টাকা মমতা ব্যানার্জি ঋণ বাড়িয়েছেন ছ লক্ষ হাজার কোটি টাকা পাঁচশো রুপিয়া লোক হাজার রুপিয়া शराब का दुकान में जाओ और बिहार ला भी करो यही तो बंगाल का भविष्य नौकरी नहीं है इंडस्ट्री नहीं है जूड मिल में मिल रहा है बोलिए ना आपका पंखा मिल रहा है पीएफ एफ हेल्थ स्कीम मिल रहा है हालत तो बहुत खराब है साथ जूड मिल का, का मालिक टी गार्डन का मालिक का साथ ये लोग का मिला भगत है तू, तू मैं मैं एक साथ ये लोग पीछे से एक पीछे से रुपया ले रहा है और श्रमिक को बर्बाद कर रहा है इसलिए बंगाल में भी चेंज का जरूरत है ये चेंज करने के लिए लोकसभा चुनाव में इसको उखाड़ फेंकने का पहले काम कर देना चाहिए यह प्रदर्शन अच्छा होगा ज्यादा से ज्यादा भाजपा को मिलेगा मोदी जी का हाथ मजबूत होगा आप देख लेना डेढ़ दो साल का वोट करने का ज़रूरत नहीं होगा छह दस महीना के बीच सरकार गिर जाने वाला है और यहां डबल इंजिन का सरकार विकासवाद का सरकार चालू हो जाएगा इसलिए आप सबको जो तो हिंदी स्पीकिंग है टीएमसी को तो बाय बाय करना और अंदर जाकर कमल पर दबा देना एक म्यूनिस्पालिटी वोट नहीं है, पंचायत वोट नहीं है सब बूथ में कम से कम छह पैरा मिलिट्री फोर्स रहेगा वो एक कैमरा रहेगा दिल्ली तक हर जिला में ऑब्जर्फर की टोल फ्री नंबर लगा दिया और जरा बंगाली अच्छे তারা ওদের কাছ থেকে দরকার হলে স্লিপ নেবেন আর ভিতরে গিয়ে চিনচাপ দিয়ে দেবেন এত বড় শক্তিশালী নেতা আর জীবনে পাবেন না দুর্বল নেতার হাতে দেশ থাকলে কি হয় এই দেখুন সত্তর লক্ষ লোক কোল্যান্ডে পালিয়ে গেছে দুর্বল লোকের হাতে আর আমাদের বিকল্পকে প্রধানমন্ত্রীর নাম বলুন

¿Usted